तो गाइस ये रहा हमारा कीबोर्ड। Have you ever felt? Are you listening? तो गाइस सबसे पहले सॉरी यार, काफ़ी दिनों से कोई वीडियो नहीं आई थी, लेकिन आज वीडियो आ गई है। आज हम करने जा रहे हैं कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। तो गाइस कीबोर्ड में क्या क्या फीचर्स है, ये सारी चीज़ें मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो गाइस सबसे पहले हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो गाइस मैं इसको निकाल देता हूँ, ठीक है। तो गाइस गलतियाँ काफ़ी होगी अनबॉक्सिंग में, लेकिन यार इग्नोर मत करना, उन्हें कमेंट करके बता देना, मैं अगली वीडियो में उसे सुधार लूँगा। क्योंकि गाइस सेकंड अनबॉक्सिंग है, सॉरी फर्स्ट में कर चुका पहले ही, ठीक है। तो गाइस होप आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। मैंने इसे फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है मैंने इसको, और जो वॉइस ओवर मैं अलग से कर रहा हूँ, ठीक है, आपको बता दूँ मैं, ताकि आपको ऐसा लगे यार ये वीडियो तो इतनी फास्ट चल रही है और वॉइस इतनी स्लो कैसे आ रही है, ठीक है। तो गाइस अगर हम बात करें इसके कीबोर्ड की कंपनी और मॉडल नंबर की, तो गाइस कीबोर्ड जो है आईबॉल कंपनी का है, और जो इसका मॉडल है वो है विनर 2.0, ठीक है। यूएसबी कीबोर्ड है, मिल जाएगा आपको आसानी से, किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सर्च कर सकते हो। तो गाइस अगर इस कीबोर्ड की रेंज की बात करें हम अगर, तो ये रेंज आपको 500-600 के बीच में मिल जाता है। मैंने ये पेटीएम से बुक किया था, 560 रुपये का ये पड़ा था, 25 रुपये डिलीवरी चार्ज लगे थे इसके, ठीक है। और 200 रुपीज़ का कैशबैक मिल गया था मुझे, तो मेरे ये 385 का पड़ गया, ठीक है। तो गैस फाइनली ये कीबोर्ड हमारा आ गया है हमारे सामने। अब गैस फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको मिल जाती है 103 कीज़, ठीक है। 10 मिलियन लाइफ साइकिल्स आपको मिल जाता है यहाँ पे, ठीक है गैस। तो कीबोर्ड की लुक देखिए गैस, अगर आप लुक देखोगे इसकी तो मस्त शाइनिंग करता हुआ कीबोर्ड है। मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। तो गैस ये देखिए कुछ इस तरीके का हमारा कीबोर्ड है, इधर कर देता हूँ मैं साइड में, ठीक है। तो गैस ये रहा हमारा कीबोर्ड। मैं इसकी ये थैली हटा देता हूँ पॉलीथीन को, ठीक है। गैस USB 2.0 मैं आपको वापस से बता दूं, USB वाला कीबोर्ड है ये, ठीक है। तो गैस USB वाले ज़्यादा बढ़िया रहते हैं, इसमें आपके वो जो पिन होती है उनका भी टूटने का कोई खतरा नहीं रहता, ठीक है। तो गैस ये रहा हमारा कीबोर्ड। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। तो गैस आज की इस वीडियो में तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।